दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि आप लोग अपने कॉमेडी वीडियो के लिए, फनी वीडियो के लिए फनी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कहां से डाउनलोड कर सकते हैं बिना कॉपीराइट के। जहां से आप डाउनलोड करके यूज करेंगे तो कभी भी दोस्तों आपको कॉपीराइट क्लेम या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों उस वीडियो पे आप लोगों ने बहुत प्यार दिया आप लोगों ने उस वीडियो पे। लेकिन साथ ही कुछ लोगों ने ऐसा कमेंट भी किए हैं कि आप ये बताइए, ऐसा साउंड इफेक्ट तो हमें यूट्यूब पर भी मिल जाते हैं। वो लोग बताते हैं कि आप यहाँ से डाउनलोड करके अपने वीडियो पे यूज कीजिए, कभी भी आपको कॉपीराइट प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो ये कितना सही है? क्या हम यूट्यूब से डाउनलोड करके अपने वीडियो पे यूज कर सकते हैं? ऐसा कमेंट दोस्तों बहुत से लोगों ने किया है। इसीलिए दोस्तों ये वीडियो आपके सामने में लाए हैं। अगर आप भी दोस्तों ये जानना चाहते हैं कि YouTube से फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपने वीडियो पे यूज करेंगे तो आपके साथ में क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं, या फिर आपके साथ में कोई भी प्रॉब्लम होगा या नहीं होगा, सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिए। देखिए, जो लोग ऐसा बताते हैं कि आप YouTube से डाउनलोड करके अपने वीडियो पे यूज कीजिए, कभी भी आपको कॉपीराइट क्लेम या फिर स्ट्राइक देखने को नहीं मिलेगा, जो लोग ऐसा बताते हैं दोस्तों वो लोग 100% सही नहीं है। देखिए, ऐसा एक रूल्स है, आप किसी दूसरे का फोटो, वीडियो, म्यूजिक अगर आप यूज करते हैं, वो आपका नहीं है, तो आगे वाला आपको कभी भी कॉपीराइट क्लेम या फिर स्ट्राइक दे सकते हैं। ऐसा एक रूल्स है दोस्तों, ये कहीं भी है, ठीक है, कहीं भी है। आप यूट्यूब पे देख लीजिए, आप फेसबुक पर देख लीजिए, आप गूगल पर कहीं से भी आप लेके उसको यूज करते हैं ना, वो आपका नहीं है, दूसरे का है, तो वो आपको कॉपीराइट कभी भी दे सकते हैं। इसीलिए दोस्तों आपको ऐसे जगह से कोई भी चीज यूज नहीं करना है डाउनलोड करके जहां पर दोस्तों आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम आए। इसीलिए दोस्तों हमने आपको 4-5 ऐसे वेबसाइट बता के रखे जहां से आपको बिना कॉपीराइट के लाखों में साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप वहां से साउंड इफेक्ट लेके अपने वीडियो पे यूज कीजिए, कभी भी आपको कॉपीराइट का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। अगर दोस्तों आपने ये वीडियो नहीं देखा है जो साइड में शो हो रहा है, इस वीडियो पे मैंने अलग अलग वेबसाइट बताए हैं जहां पर दोस्तों आपको बिना कॉपीराइट के लाखों में फनी साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। आप वहां से डाउनलोड करके अपने वीडियो पे यूज कीजिए, कभी भी आपको कॉपीराइट स्ट्राइक देखने को नहीं मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। साथ ही ये भी उम्मीद करते हैं हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों ऐसे नए नए वीडियो हम आपके लिए बनाते रहते हैं।